अभी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है इम्यूनिटी की। उसके लिए देखो हम लड्डू बनाएंगे। मखाने, बादाम, पिसी हुई शक्कर सब लेंगे। ये देखिए मखाने पीस लिए हमने, इसमें बादाम और काजू डाल दिए हैं। इसके बाद खरबूजे के बीज डाल देंगे, उसको पीस लेंगे पूरा। शुरू में हमें मखाने अलग से ही पीसने हैं और थोड़ा दरदरा होने के बाद हम उसमें बादाम, खरबूजे के बीज, काजू सब डालकर पीसेंगे तो अपने आप वो बूरा जैसा हो जाएगा। ये देखिए इसमें, इस लड्डू में ये बात अच्छी है कि इसमें ज़्यादा घी नहीं लगता है और जो है बाद में हम इसमें दूध के छींटे देकर इसे बनाएंगे। ये हमने इसमें बूरा डाल दिया। इसको अच्छे से हमको मध्यम आंच पे सेकना है, आंच तेज़ नहीं करनी है, नहीं तो ये जल जाएगा, क्योंकि मखाने वैसे ही एकदम सॉफ्ट होते हैं और सारी चीज़ें इसमें। अभी इसमें बाद में ये नारियल का बूरा ये भी डाल दिया हमने, और क्योंकि अभी मौसम ऐसा चल रहा है तो थोड़ी सी शक्कर भी भुन जाएगी, इसलिए मैंने तो इसमें शक्कर भी ऐड कर दी। इसके लिए हमको जब अपन घी डालते हैं तो इसमें थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्ची भी डाल दें तो ये लड्डू ज़्यादा गुणकारी होंगे। वैसे भी ये इम्यूनिटी बढ़ाने वाले हैं तो अपने को इसमें शक्कर तो बहुत कम रखनी है, क्योंकि दोस्तों अभी टाइम ऐसा चल रहा है, गला ख़राब होने का डर है, तो शक्कर तो जितना कम से कम हो रखें। ये वैसे भी बहुत अच्छे लगेंगे कम शक्कर के होंगे तब भी। हमने इसे मध्यम आंच पर बहुत अच्छा सेक लिया है देखिए। तो इस तरह से इसमें मखाने, काजू, बादाम, खरबूजे के बीज, शक्कर और नारियल का बूरा, ये सब चीज़ें हैं। ये देखिए हमने इसको नीचे उतार लिया है। थोड़ा ठंडा होने पर दूध के छींटे देंगे, क्योंकि हमने घी ज़्यादा नहीं लिया है तो लड्डू बनेंगे नहीं फिर। ये देखिए लड्डू, ये देखिए 4 लड्डू अलग हैं, 4 लड्डू अलग, क्योंकि बीच में गैस वाला आ गया था तो ये ठंडा हो गया था। तो हमने ये जो 4 लड्डू हैं ये थोड़ा और ज़्यादा दूध डालकर बनाए हैं, ऐसे लग रहे हैं मलीदा के हों। तो इस तरह से लड्डू बन गए। और दोस्तों जब खांसी होती है अपने को, हल्की सी खांसी होने पर तो अपन इससे ही ठीक कर सकते हैं। लौंग को तवे पर अच्छे से भूंजिए। ये देखिए जब अपन इसको सेकते हैं तो ये थोड़ी सी बड़ी हो जाती है। इसकी पहचान ये है कि ये थोड़ी सी मोटी हो जाएगी, फूल जाएगी, तब अपन समझ जाएंगे कि हाँ ये अच्छे से सिक गई है। इसको अपन मुंह में रखकर चूसते रहो, कभी चबा लो, तो अपने आप जो गले की खराश वगैरह है, थोड़ी बहुत खांसी है, वो तो इससे ठीक हो जाएगी। ये मेरा अपनाया हुआ है, तो दोस्तों ये यूज़ करके देखिए और ही बहुत ही सस्ता इलाज है।